सो हे टू फैमिली, कैसे आप लोग? आई होप आप लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। इसका ब्लॉग एक्चुअली ऐसे स्टार्ट हो रहा है कि आज से कुछ दिन पहले आप लोग देखेंगे कि जैसे कि मैं अपना बाइक को एकदम बढ़िया से साफ किया था, धोया था। आप लोग को बताए थे कि इसको मैं फाइनली अब सर्विस करवा के 2 महीने इसी को चलाऊंगा। तो फाइनली आज मैं उसको सर्विसिंग करवाने ले जा रहा हूँ अपने पास के मार्केट में, और वहाँ मैकेनिक के पास इसको बढ़िया से सर्विसिंग करवाऊंगा और उसको 2 महीने तक बढ़िया से मस्ती से चलाऊंगा। उसके बाद मेरा वो हमारी फेवरेट बाइक काली जो है वो भी तब तक मैं छुट्टी हो जाएगा तो उसको मैं चलाऊंगा। तो लेट्स गो, चलते हैं उसको सर्विसिंग कर। कुछ देर पहले आप लोग देखे होंगे कि मैं बाइक को एकदम बढ़िया से सर्विस पूरा खोल के एकदम क्या बोलते हैं इंजन पूरा सर्विस बढ़िया से करवाया। बट एक प्रॉब्लम रह गया, चक्का में प्रॉब्लम। जो मेरा चक्का पंचर है जो टायर, तो एक्चुअली वो जब घर आया तो बाइक को लगाया तो पता चला कि सब हवा निकल गया। अब तुरंत जा रहा हूँ उसको पंचर लगवाने। पंचर लगाना जरूरी है यार, बाहर भी जाना है हमको। तो लेट्स गो, मैं चलता हूँ उसको पंचर लगवाने। फाइनली गाइज मेरा बाइक एकदम ठीक हो गया। फिर पहले ही मैं बाइक को सर्विस करवाया था। एक्चुअली सर्विस करवाने के बाद आप लोग को पता है घर आने के बाद मेरा बाइक पंचर हो गया था, तो इसको अभी ले गए थे पंचर लगवाने। एक्चुअली पंचर तो देख सकते हैं, ये भी ले गए थे पंप, और पंचर तो नहीं लगा क्योंकि 3 पंचर निकल गया था। तो उसमें टिबू ही नया टिबू लगवा दिया। और अब तो रेलम पहले इसको मैं 2 महीना कस के चलाऊंगा। वो बाइक का तो पापा ही चलाएंगे, क्या वो बाइक तो खाली नहीं है। अब इसको मैं कस के चलाऊंगा। ये रहा हमारा सुपर हिट बाइक, देख सकते हैं गाइज, यही रहा। तो थोड़ा ब्लॉग बड़ा हो गया होगा, तो के लिए बाय।